ये जो बड़े बड़े हाईवे डाल दिए गडकरी जी ने, उनसे मैं बहुत इंप्रेस हूं। अब तो हल्का हल्का घबराहट में हूं। गडकरी जी को मैं इतना फैन हूं ना, मैं उनका कोई इंटरव्यू मिस नहीं करता हूं कि मुझे पता लगे अगला 16 लेन कहां डाल है, क्योंकि मुझे नहीं पता मेरी पीठ पे डल जाएगा ये। हमें बच के चलना है। आप गडकरी जी जिस स्पीड से हाईवे खींच रहे, नशेड़ी लाइनें नहीं खींच रहे। प्रगति इस रफ्तार से ही कि प्रगति की फटी हुई है। आप मेरे ख्याल आप ना अभी भी समझ नहीं रहे कि आई एम अमेज्ड। मेरे इसमें कहीं पे भी सरकार को वो नहीं है कि ये सब क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है।